नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल बॉन्ड में आपका स्वागत है। माइक्रोवेव क्रिस्टी प्लेट का इस्तेमाल क्यों करते हैं? ये जो क्रिस्टी प्लेट है ये बहुत ही एक विशेष तरह की प्लेट होती है। पहली तो ये नॉन स्टिक होती है, दूसरी इसके बैक साइड में अगर देखेंगे तो एक स्पेशल कोटिंग होती है। इस कोटिंग की वजह से भले ही ये मेटेलिक है पर फिर भी हम माइक्रोवेव का इस्तेमाल कर सकते हैं। माइक्रोवेव में इस ट्रे को हम इस्तेमाल करते हैं, साथ में ग्रिल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कन्वेक्शन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको टिक्की बनानी हो या आपको इसके अंदर कुछ काजू रोस्ट करने हो, बादाम रोस्ट करने हो, इसके अंदर आपको मूंगफली रोस्ट करनी हो या इसके अंदर आलू चाट बनानी हो, तो सभी चीज़ों में ये क्रिस्टी प्लेट का इस्तेमाल करते हैं। पिज़्ज़ा भी इसके अंदर बहुत अच्छा बन जाता है क्योंकि बॉटम साइड से ये हीट प्रोवाइड करती है और टॉप साइड से ग्रिल किया कन्वेक्शन की हीट हमें मिल जाती है। तो ये क्रिस्टी प्लेट भी बहुत यूज़फुल होती है किसी भी माइक्रोवेव के अंदर, और ये एज ए एक्सेसरीज मिलती है। अगर आपके पास क्रिस्टी प्लेट मौजूद नहीं है तो आप मार्केट से आप इजीली परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।